लोकेशन लोकेशन लोकेशन। दरअसल कुछ दिन पहले हमने एक शॉर्ट अपलोड किए थे जहां हम एक गहरी केव के अंदर गए। पहले आप लोग वो शॉर्ट देखो। इस शॉट की कमेंट में हर कोई लोकेशन पूछ रहा है कि ये कहाँ लोकेटेड है, तो मजबूरी में हमें ये शॉट बनाना पड़ा। यहाँ पहुंचने के लिए आपको सबसे पहले लोलेगांव आना होगा, जो कि कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट पर लोकेटेड है। देन वहां से सिर्फ 6 किलोमीटर दूरी पर रेयन विलेज नाम से एक विलेज है और इसी विलेज में आपको ये केव देखने को मिलेगा। और इस जगह की पूरी डिटेल जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे, क्योंकि हम बहुत जल्द इस जगह की लॉन्ग वीडियो लाने वाले हैं।